ग्लास फूट गया ना तो मम्मा मुझे फोड़ देंगी। आपका गिलास कैसे फूटेगा? आप तो एकदम परफेक्ट हो। परफेक्ट तो मैं ऐसे में हूँ। चलो बनाते हैं। अरे दीदी गिलास तो छोड़ो, पहले सर पे रख के। रख रही हूँ यार। मजा आ गया, अब दीदी पिटेगी। दीदी गिलास फोड़ दिया आपने। किसने तोड़ा? मम्मा दीदी ने तोड़ा है गिलास। हमारे कहाँ जा रही हो? हमें गलती हो गई, सॉरी।